तो यहाँ 3 वैरायटी के जो मैंगो हैं नेचर ही पक चुके हैं। इनका टेस्ट चेक करते हैं। आपको दिखा देता हूँ कि जब खुद पकते हैं कि काफ़ी ज़बरदस्त टेस्ट होता है। तो यहाँ पर मैं इसे रख रहा हूँ। तो सबसे पहले नंबर पर इसको रखेंगे। तो खुद देख लें क्या रिजल्ट है। तो देख सकते हैं काफ़ी मीठा टेस्ट है। तो यहाँ इसको भी पीछे से कट कर देते हैं। तो इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा लगा मुझे। तो दूसरे नंबर पे दोनों ऐसे हैं। तो एकदम से जूसी में हुआ है।